Good morning dear students. Yes, today we learn sound of a के. Yes, a के आज अपन मीनिंग करेंगे. Yes, प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने क्या किया था, वोवल्स और कॉन्सोनेंट्स किए थे. Yes, आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए के मीनिंग करेंगे. Yes, आपको राइट डाउन करना है विथ मी, नीट एंड क्लीन राइटिंग. Yes, राइट नाउ. R-A-T. Yes, R-A-T. Rat. Rat means चूहा. Rat means चूहा होता है. ये क्या है, इसमें बीच में क्या है, A है. क्या है, A है ना. Yes, R-A-T. Rat. Rat means चूहा. ये A क्या है, वोवल्स है. Yes, ए साउंड का है, आर ए बोलते हैं ना अपन. यस, ए. नेक्स्ट अमेटी मैट. अमेटी मैट. मैट मीन्स चटाई. मैट मीन्स चटाई. इसमें भी क्या है, ए साउंड. यस, अमेटी मैट. आर-ए-टी रैट, अमेटी मैट. यस. नेक्स्ट C-A-T. यस, C-A-T कैट. C-A-T कैट. इसमें भी ए साउंड है. C-A-T कैट, R-A-T रैट, M-A-T मैट, C-A-T कैट. कैट मीन्स क्या होता है, बिल्ली. वेरी गुड. कैट मीन्स बिल्ली. ये ए साउंड के है ना, R-A-T रैट, M-A-T मैट, C-A-T कैट. वेरी गुड. नेक्स्ट H-A-T. H-A-T hat. Hat means yes, टोपी. Hat means टोपी. R-A-T rat, M-A-T mat, C-A-T cat, H-A-T hat. yes, ये सारे क्या हुए, ए साउंड के मीनिंग. नेक्स्ट B-A-T. B-A-T bat. yes, B-A-T bat. Bat means बल्ला. Bat means बल्ला. yes, ये भी क्या हुआ, R-A-T rat, M-A-T mat, C-A-T cat, H-A-T hat, B-A-T bat. ये सारे साउंड सेम आ रहे हैं ना, बैट, मैट, कैट, हैट, बैट. यस. नेक्स्ट A-T. यस, A-T एट. यस, इसमें भी साउंड ए आ रहा है ना. यस, R-A-T रेट, M-A-T मैट, C-A-T कैट, H-A-T हैट, B-A-T बैट, A-T एट. सारे साउंड सेम है. यस, ये 6 हो गए. अब 6 इधर करेंगे अपन. A-N. यस, इसमें भी क्या है, ए साउंड है. वेरी गुड. A-N. नेक्स्ट P-A-N. P-A-N पैन. पैन मीन्स पैन. वेरी गुड. इसमें भी क्या है, ए साउंड. P-A-N पैन. नेक्स्ट V-A-N वैन. V-A-N वैन. वैन मीन्स गाड़ी. यस, इसमें भी क्या है, ए साउंड. नेक्स्ट M-A-N. यस, इसमें भी क्या है, ए. M-A-N मैन. मैन मीन्स आदमी. यस, इसमें भी क्या है, ए साउंड. नेक्स्ट है F-A-N. F-A-N फैन. यस, फैन मीन्स पंखा. यस, अ फैन. फैन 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 में भी क्या है,
ए साउंड। नेक्स्ट CAN, यस CAN कैन, CAN कैन। ये भी देखो AN एन, PAN पेन, यस बच्चों। VAN वैन, AMAN मैन, AFAN फैन, CAN कैन, यस। ये आज अपन ने वोवल साउंड किए, सॉरी साउंड ऑफ ए के साउंड के मीनिंग किए हैं। यस, आप लोगों ने राइट डाउन किया नीट एंड क्लीन राइटिंग में, वेरी गुड। यस, अपन रीड आउट करेंगे, आपको मेरे साथ रीड आउट करना है। RAT रेड, AMAT मैट, CAT कैट, HAT हैट, BAT बैट, AT एट, AN एन। ये एक सेकंड बच्चों, ये सारे क्या हुआ, ए साउंड के सेम है, एट, मेट, केट, हैट, बैट, एट। अब अपन AN एन, PAN पैन, VN वैन, AMAN मैन, AFAN फैन, CAN कैन। ये एक साइड के सारे, जैसे एन, पैन, वैन, मैन, फैन, कैन। यस, आज अपन ने ये कर लिया। अब आपको नेक्स्ट क्लास में ई साउंड के वो मीनिंग्स करवाऊंगी। ये वापस आपको रिपीट करना है, इस नीट एंड क्लीन राइटिंग में SW में लिखना है। ओके, थैंक यू।